क्या आप जानते हो दुनिया में एक ऐसा जानवर भी है जहां मेल प्रेग्नेंट होता है? ये है सी हॉर्स, एक छोटी सी मछली, लेकिन इसकी कहानी बहुत ही यूनिक है। फीमेल अपने एग्स मेल के पाउच में ट्रांसफर करती है और फिर मेल उन्हें अपने अंदर प्रोटेक्ट करता है। कुछ दिनों बाद शुरू होता है एक अनबिलीवेबल मोमेंट। मेल सी हॉर्स अपने बॉडी को कॉन्ट्रैक्ट करता है, बिल्कुल ह्यूमन लेबर की तरह, और फिर एक साथ हंड्रेड्स ऑफ टाइनी बेबीज इस दुनिया में आते हैं। लेकिन नेचर इतनी इजी नहीं है, इनमें से सिर्फ कुछ ही सरवाइव कर पाते हैं। फिर भी ये मूवमेंट दिखाता है कि नेचर कितनी पावरफुल और अमेजिंग है। कभी सोचा था कि एक फादर भी जन्म दे सकता है?